नमस्कार दोस्तों, मैं शशि शंकर कारक एक बार फिर अपने चैनल के माध्यम से आपका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज हम एक नए परेशानी के बारे में चर्चा करना चाहता हूं जो आम लोगों की समस्या है, और ये समस्या है दोस्तों खांसी। तो आइए दोस्तों, हम खांसी के बारे में चर्चा करें। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार जुड़ रहे हैं या हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो कृपया सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को अवश्य प्रेस करें ताकि मेरे आगे के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो दोस्तों, आए हम लोग चर्चा करें खांसी क्या है। तो दोस्तों, खांसी के बारे में बताने की जरूरत नहीं है, सभी लोग वाकिफ हैं कि खांसी क्या होती है, कफ क्या होती है। हर लोगों की परेशानी है, चाहे वो बच्चे हों, बूढ़े हों, जवान हों, हर लोग खांसी से परेशान रहते हैं। तो दोस्तों, एक खांसी एक बीमारी नहीं है, ये खांसी एक रिफ्लेक्स है बॉडी का, जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में या यूं कहें कि श्वास नली में किसी तरह का इन्फेक्शन हो जाए या कोई फॉरेन बॉडी चला जाए या उसके अंदर म्यूकस बन जाए तो ये बॉडी अपने सेल्फ मैकेनिज्म के तहत चाहती है कि उस चीज को बाहर निकालें। तो उसको क्लियर करने के लिए, नेजल पैसेज क्लियर करने के लिए जो रिफ्लेक्स बॉडी प्रोड्यूस करती है वही हम खांसी के रूप में सिम्टम्स ऑब्जर्व करते हैं। तो दोस्तों, ये खांसी थी। खांसी एक सिम्टम है जो किसी भी बीमारी में हो सकता है। तब अब आइए हम लोग चर्चा करते हैं कि खांसी के कारण क्या है, किस वजह से खांसी होती है। तो दोस्तों, खांसी का जो मुख्य कारण है, कॉमन कोल्ड में भी खांसी होती है, ट्यूबरक्लोसिस में भी खांसी होती है, ब्रोंकियल अजमा में भी खांसी होती है, ब्रोंकियोटाइटिस में भी खांसी होती है, फ्रेंजाइटिस, टॉन्सिलाइटिस में खांसी होती है, लंग ट्यूमर में भी खांसी होती है। तो खांसी के बहुत सारे कारण हैं दोस्तों, और उस वजह से हम इस सिम्टम को ऑब्जर्व करते हैं। तो अब आइए खांसी के प्रकार के बारे में थोड़ा सा जान लें कि खांसी कितने प्रकार के होते हैं। तो दोस्तों, अगर हम ड्यूरेशन के हिसाब से देखें तो खांसी को जनरली हम दो पार्ट में बांटते हैं। तो इसको चार पार्ट में बांटा जा सकता है, लेकिन पब्लिक के दृष्टिकोण से जो चीज को पब्लिक समझ सके पेशेंट के हिसाब से, इसको दो, एक्यूट कफ और क्रोनिक कफ। एक्यूट कफ जो शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए आता है, किसी एक्सपोजर की वजह से आता है, किसी इन्फेक्शन की वजह से आता है, ये एक्यूट कफ। और दूसरा क्रोनिक कफ जो लंग इन्फेक्शन की वजह से होता है या कोई बीमारी की वजह से होता है, जो लंबा चलता है। एक्यूट कफ का जो ड्यूरेशन होता है दोस्तों, वो 1 वीक से 3 वीक 4 वीक तक वो अपने आप खत्म हो जाता है, या मेडिसिन लेने पर खत्म हो जाता है, या बॉडी के सेल्फ मैकेनिज्म से ठीक हो जाता है। और जो क्रोनिक कफ होता है दोस्तों, वो लंबा चलता है, 2 महीना 3 महीना 4 बार, कुछ पेशेंट बोलते हैं सालों भर हमको कफ रहता है, तो इसको हम क्रोनिक कफ का दर्जा देते हैं। उसके अंदर बहुत सारा रीजन होता है। एक सिंपल रीजन आप ये समझ लें कि एक्यूट कफ में जो सिम्टम्स आते हैं वो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट यानी थ्रोट इन्फेक्शन के वजह से जनरली एक्यूट कफ होते हैं। और जो क्रोनिक कफ होते हैं वहां पर लंग इन्वॉल्व होता है, कहीं ना कहीं लंग में इन्फेक्शन हो जाए या लंग के ट्यूमर हो जाए या ट्यूबरक्लोसिस हो जाए, या बहुत सारे कारण है जिसके कारण वो कफ लंबा चला जाता है। तो ये मोटा मोटी ड्यूरेशन के हिसाब से एक्यूट और क्रोनिक कफ है दोस्तों। दूसरी जो करेक्टर है, कफ के करेक्टर के हिसाब से कफ को भी लगभग 2 पार्ट में बांटा गया है, एक मॉइस्ट कफ और एक ड्राई कफ। मॉइस्ट कफ में बलगम वाली खांसी, जिसमें बलगम निकलता है, कफ निकलता है, और ये जो मॉइस्ट कफ होता है जनरली लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन के कारण होता है, जहां कफ बनता है। और दूसरी जो ड्राई कफ होती है वो जनरली म्यूकस के बगैर होती है, सूखी खांसी होती है, और ये अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट की वजह से होती है दोस्तों।
तो इसमें थ्रोट इन्वॉल्व होता है, थ्रोट के अंदर किसी तरह का इन्फेक्शन हो जाए या इन्फ्लामेशन हो जाए तो इसके कारण ड्राई कफ होती है। तो अब पेशेंट जो फील करते हैं उसके हिसाब से जो एक्यूट केस में जनरली ड्राई कफ लोगों के पास आती है। तो दोस्तों अब ड्राई कफ के ट्रीटमेंट के बारे में हम आपको बताना चाहेंगे कि ड्राई कफ में होता क्या है। अगर ये ड्राई कफ, ये सूखी खांसी एक्सपोजर टू कोल्ड एयर की वजह से हो, कोल्ड एयर का मतलब ठंडी हवा उसको लग गई। अब ये ठंडी हवा कोई जानबूझ के तो लगाता नहीं है, ट्रेन में बैठा हुआ है, खिड़की की हवा लग गई, बाइक से जा रहा है तब हवा लग गई, किसी एसी के बगल में बैठ गया तो लगातार एक्सपोजर लग रहा है, या कभी कूलर के बगल में। तो इस तरह का जो एयर, अगर कोल्ड एयर ड्राई विंड की वजह से अगर होता है तो हम लोग इसको इस केस में एकोनाइट 30 दवा देना पसंद करेंगे दोस्तों, और इस दवा से पेशेंट को काफी लाभ पहुंचेगा। दूसरी जो ड्राई कफ की बेस्ट मेडिसिन है दोस्तों वो है ब्रानिया अल्वा। ड्राई कफ में आप ब्रानिया अल्वा ले सकते हैं, लेकिन उसके खास सिम्टम्स हैं, तब उन पेशेंट को ब्रानिया ज्यादा सूट करता है कि इसमें एकदम कफ ड्राई रहेगा, गला सूखा रहेगा, पेशेंट पानी पीना पसंद करेगा और मोशन से उसकी परेशानी बढ़ जाती है। थोड़ा सा भी कोई मूवमेंट करेगा तो उसकी कफ या जो भी परेशानी है बढ़ती है, और खांसते खांसते उसके हेडेक हो जाएंगे, माथा दर्द करने लगेगा कि माथा फट रहा है। तो दोस्तों इस केस में ब्रानिया अल्वा 30 बहुत फायदेमंद दवा है। तीसरी जो ड्राई कफ की अच्छी दवा है दोस्तों वो है अस्पोंजिया 30। अस्पोंजिया 30 एकदम ड्राई है, पूरा रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट ही पूरा ड्राई रहता है। और जैसे कोई पाइन बोर्ड अगर हम आरा से उसको चीरते हैं, लकड़ी कोई चीर रहे हैं तो जिस तरह का घर आवाज होता है, ये क्लियर कट इंडिकेशन है दोस्तों अस्पोंजिया का। इस केस में आप अस्पोंजिया 30 एकदम ड्राई, और ये मिड नाइट एग्रेवेशन मतलब रात में खास करके बढ़ जाती है। जोर की खांसी होगी, चेस्ट में पेन ऐसा फील करेगा, पूरा गला ड्राई रहेगा, और ऐसे पेशेंट को वार्म चीज से रिलीफ मिलता है। कोई भी अगर वार्म दे दिए तो उसको रिलीफ मिलता है। अगर बोलेगा तब खांसी बढ़ेगा, गाएगा तब खांसी बढ़ेगा, कुछ पढ़ेगा तब खांसी बढ़ेगा। तो इस केस में अस्पोंजिया 30 दोस्तों ड्राई में हम ये ड्राई कफ में दे सकते हैं। तीसरी जो बेस्ट दवा है ड्राई कफ में दोस्तों वो है रूमैक्स 30। रूमैक्स 30 के बारे में भी आप सोच सकते हैं। ये रूमैक्स 30 जो दवा है दोस्तों खास करके पेशेंट एक्सपोजर टू कोल्ड एयर मतलब कहीं ना कहीं उसको कोल्ड चीज से एवर्सन है, कोल्ड एयर लग गया हो, कोल्ड ड्रिंक पी लिया हो, कोल्ड आइसक्रीम खा लिया हो और इसके बाद लगातार कफ परसिस्ट कर रहा हो, तो दोस्तों रूमैक्स 30 के बारे में सोच सकते हैं। और ये दवा अगर ये एडल्ट है तो उसको 4-4 बूंद 3 बार लें, और अगर बच्चे में है तो उनको 2-2 बूंद 3 बार दें। डायरेक्ट जीभ पर भी आप दे सकते हैं, टंग पर भी दे सकते हैं, या थोड़ा सा पानी में डाइल्यूट करके भी ले सकते हैं दोस्तों। अब हम आते हैं मॉइस्ट कफ के बारे में। जो बलगम वाली खांसी है, पेशेंट खांस रहा है, बलगम निकल रहा है, तो बलगम के कैरेक्टर के बेसिस पर कुछ दवा है दोस्तों। तो सबसे पहला जो बलगम वाली खांसी है जिसमें कफ बनते रह रहा है, उसमें हिपर सल्फ को हम लोग बेस्ट मानते हैं दोस्तों। और ये भी एक्सपोजर टू कोल्ड एयर के वजह से होता है। पेशेंट का पूरा शरीर ढकना पसंद करता है, कोई पार्ट अगर खुला रह गया तो उसकी वजह से उसको खांसी हो जाती है। हमेशा खिड़की दरवाजे बंद करना चाहेगा, मतलब एक्सपोजर टू कोल्ड एयर बार बार मैं बोल रहा हूँ, जनरल आम खांसी इसी एक्सपोजर की वजह से होता है। तो इसमें दोस्तों हम हिपर सल्फ के बारे में सोचेंगे। और दूसरा जो है जो मॉइस्ट कफ का बेस्ट मेडिसिन है दोस्तों वो है इपिकाक 30। खास करके इसमें म्यूकस जो है सो गले के अंदर चिपका हुआ रहेगा, सफोकेटिंग कफ होगा, लगेगा कि दम घुट रहा है। दूसरी बात है कि इसमें कफ के साथ वोमिटिंग होगा, खांसते खांसते लोग वॉमिट करने लगते हैं। तो ये वोमिटिंग टेंडेंसी जब भी खांसे, लगातार खांसे और वोमिटिंग टेंडेंसी आ जाए तो दोस्तों इस केस में जो है सो हम इपिकाक 30 लें तो हमको काफी फायदा पहुंचेगा। तीसरी जो कफ की अच्छी दवा है मॉइस्ट कफ की दोस्तों, ये जो है सो अस्टेनम 30। ये अस्टेनम 30 बेस्ट मेडिसिन है। इसमें खास करके पेशेंट अपने छाती को प्रेशर दिए रहेगा, छाती में उसको पेन फील होगा, लगेगा कफ लंग में बैठा हुआ है, आसानी से निकल नहीं रहा है, चेस्ट कंस्ट्रिक्टेड हो जाएगा। और इसमें जो है सो कफ
ग्रीनिश कफ निकलेगा, एकदम ये ग्रीनिश कफ निकलेगा और खांसते खांसते चेहरा जो है एकदम पीला पड़ जाएगा, ब्लू हो जाएगा चेहरा। तो दोस्तों इस केस में हम स्टेनम 30 के बारे में सोच सकते हैं। चौथी इसमें जो दवा आती है ड्राई कफ में, सॉरी मॉइस्ट कफ में, इसमें आप एक बेस्ट मेडिसिन है दोस्तों जस्टिसिया एडाथोडा। पेशेंट कहता है कि कफ तो अंदर में बनता है लेकिन कफ निकल नहीं रहा है, काफी कफ बना हुआ है जिसे चिपका हुआ है, तो उसमें हम जस्टिसिया एडाथोडा क्यू पावर में लें तो बहुत फायदा होगा। और ये दवा वार्म वाटर में लेते हैं, सुसुम पानी में लेते हैं, गुनगुना पानी में लेते हैं तो पेशेंट को काफी राहत होगा और जो कफ बैठा हुआ है वो कफ बाहर निकल जाएगा और पेशेंट रिलैक्स फील करेगा। चौथी जो दवा है दोस्तों मॉइस्ट कफ का, वो है आपका भी कफ बना रहता है, घुटन महसूस होता है, पेशेंट कंस्ट्रिक्टेड फील करता है और जितना बार कांपता है तो वो घरघराहट की आवाज आती है, विस्लिंग साउंड आता है, तो उस केस में आप ड्रोसेरा 30 भी पेशेंट को दे सकते हैं। अब खास करके दोस्तों हम एक चीज पर स्पेशल फोकस करेंगे। जनरली जो खांसी बच्चों में होती है, खास करके लोग परेशान रहते हैं बच्चों के कफ में, और कफ वो रात में जाकर के प्रोमिनेंट हो जाता है, बच्चा सो नहीं पाता है और सफोकेटिंग होता है, बच्चा का दम फूलने लगता है, खांसते खांसते बच्चा वोमिट भी कर देता है। तो दोस्तों सेम्बुकस नाइग्रा कभी नहीं भूलेंगे, ये बेस्ट मेडिसिन है खास करके बच्चों के केस में। एकदम बच्चा खांसते खांसते चेहरा एकदम ब्लू हो जाएगा, उसको ऑक्सीजनेशन नहीं मिल पाएगा, सफोकेटिंग जो कफ कहते हैं वो कफ आता है। तो दोस्तों हम उस केस में सेम्बुकस नाइग्रा ध्यान रखेंगे, खास करके बच्चों के केस में सेम्बुकस नाइग्रा को जरूर आप याद करेंगे। और रात में, खास करके रात में जब ज्यादा खांसी हो, लगातार खांसी हो, मतलब परेशान करने वाली खांसी हो, तो दोस्तों सेम्बुकस नाइग्रा 30 आप जरूर दें। और बच्चों का जो डोज है वो 2 बूंद ही दें उसको और 3 बार दें, तो निश्चित तौर पर बहुत फायदा पहुंचता है दोस्तों। अब तीसरी जो बात है दोस्तों, खांसी तो है लेकिन सबसे पहली बात है प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर। खांसी क्यों हो रही है, सबसे पहले कारण जानना चाहिए कि अगर हम एक्सपोजर में जा रहे हैं तो मेरे को खांसी हो रहा है तो हम बचना चाहें, ये बचना जरूरी है दोस्तों। और दूसरी बात है हम कोल्ड ड्रिंक ना लें, आइसक्रीम ना लें, फ्रिज का पानी ना खाएं, तो निश्चित तौर पर इस तरह के कफ से बचा जा सकता है। तो आप सावधानी बरतें दोस्तों, और अगर आप सावधानी बरतेंगे तो प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर, तो आप बीमार ही नहीं पड़ेंगे और बीमार नहीं पड़ेंगे तो ट्रीटमेंट की जरूरत नहीं होगी। तो थैंक यू दोस्तों, आपने वीडियो देखा और हमारे वीडियो को आपको अगर मेरा वीडियो अच्छा लग रहा हो तो आप लाइक करना ना भूलें और शेयर करना ना भूलें। और मैंने पहले ही कह चुका है कि सब्सक्राइब और बेल आइकॉन दबाएं ताकि हमारे बाकी के वीडियो आपके मोबाइल पर आते रहे, आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे। धन्यवाद दोस्तों।